टेक्निकल स्टाफ के ट्रेनों के साथ न जाने का इंकशाफ हुआ है। अलाउंस न मिलने की वजह से स्टाफ ट्रेनों के साथ नहीं जा रहा था। मजीद जानते हैं हमारे नुमाइंदे चांद नवाब हमारे साथ मौजूद हैं। चांद नवाब बताइएगा, टेक्निकल स्टाफ आखिर क्यों नहीं जाता ट्रेनों के साथ? जी बिल्कुल, 2020 शुरू हो गया। पाकिस्तान रेलवे का निजाम बिल्कुल टेक्निकल नॉन टेक्निकल स्टाफ को कई माह से जो है अलाउंसेस नहीं मिल रहा, और जिसकी वजह से वो कई दफा हड़ताल भी कर चुके हैं। और आज अब भी जो है जो हादसा हुआ है सर करीब, इसमें नॉन टेक्निकल स्टाफ मौजूद नहीं था। जबकि इतवार के रोज भी अवाम एक्सप्रेस को दो हादसा पेश आए। नौशेरा में ट्रैक्टर ट्रॉल से टकरा गया, फिर कटार जाके मुकाम पर इसकी बोगियां उतर गई थी। और इसी तरह कल बिजनेस एक्सप्रेस भी खैरपुर और शक्कर के दरमियान दो बस्तियों से लांडी के करीब गुजशा रोज जो है मालगाड़ी को भी हादसा हुआ था, जिनमें दो बोगियां उतर गई थी। इसी तरह क्योंकि यही बताया जा रहा है कि टेक्निकल स्टाफ नहीं होता, वो क्लिप वगैरह या पटरी टूट जाती है, उनको चेक नहीं किया जाता। तमाम लोग ने जाने से इनकार कर दिया इस स्टाफ में कि हमें अलाउंसेस नहीं दिए जा रहे, इसमें ट्रेनों में नहीं जा रहे, जिसकी वजह से हादसा रोज हो रहे हैं। तकरीबन फरवरी जनवरी के हफ्ते में 4 हादसा हो चुके हैं। जी सही, बहुत शुक्रिया चांद नवाब अपडेट करने का। और नाज़रीन, मुतनाज़ कानून पर भारत को दुनिया भर में जिल्लत का